आओ बच्चों, आज सीखते हैं बढ़िया सा डॉग कैसे बनाएं। डॉगी, पिटबुल, जर्मन शेपर्ड, जहाँ तक कि उसकी जो पूंछ है वो भी बनाई जाएगी। गोल सर्कल लगाएं। गोल सर्कल के बाद 2 लाइनें नीचे लगाएं। जैसे जैसे मेरी पेंसिल चलेगी ना, वैसे वैसे आप अपनी पेंसिल को चलाते जाएं और बढ़िया सी ड्राइंग सीखें। बढ़िया सी ड्राइंग सीखें। लर्निंग लाइफ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत सारी ड्राइंग, बहुत कुछ सिखाया जाएगा। तो बच्चों चलो हो जाओ स्टार्ट।
है।